तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन अनियन पोहे की। और हम डीप फ्राई करने के लिए थोड़ा ज़्यादा तेल ले लेंगे कढ़ाई में और कढ़ाई को थोड़ा गर्म कर लेंगे। सबसे पहले तो अपन एक प्लेट में पोहा लेके उसको फैला लेंगे, उसमें पानी छिड़क देंगे पूरे में उस अमाउंट में कि वो फूल जाए उस पानी को एब्जॉर्ब करके। फिर इस पोहे में पानी डालने के बाद हम 1 चम्मच शक्कर इसी में डाल देंगे पूरे पोहे के ऊपर और बहुत कम अमाउंट में हल्दी डाल देंगे। गाइस प्लीज़ याद रखिए क्योंकि पोहे में हल्दी सिर्फ उसके कलर के लिए डाली जाती है, इसलिए जितना हो सके कम हल्दी डालें। अब जैसे कि अपन देख सकते हैं कढ़ाई गर्म हो गई है, तो अब मैं आपको बताऊंगा इसमें डीप फ्राई क्या क्या चीज़ें करनी है। तो सबसे पहले तो अपन डालते हैं जो अपन को आलू को डीप फ्राई करके उनको निकालना है। मैंने कुछ लंबे आलू काटे हैं। सो गाइस जैसे कि अपन देख सकते हैं कढ़ाई गर्म हो चुकी है। सो अब अपन इसमें डीप फ्राई करने के लिए कुछ मूंगफली डाल देते हैं और फिर मूंगफली डालने के बाद मैं आपको बताऊंगा उसके बाद क्या डीप फ्राई करना है। सो इतनी मूंगफली मेरे ख्याल से बहुत होगी, सो मैं इतनी डाल रहा हूँ। अगर आप ज़्यादा अमाउंट में बना रहे हैं तो आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मूंगफली हो चुकी है मेरे ख्याल से, तो मैं उन्हें निकाल लेता हूँ। अब हम गाइस इसमें डीप फ्राई कर लेंगे अपने आलू को, जिसको मैंने लम्बा लम्बा काट चुका है। तो गाइस जैसे कि अपन देख सकते हैं आलू अच्छे से ब्राउन हो रहे हैं, तो हम उसका तेल निकाल के उसको निकाल लेते हैं साइड में। और अपन आलू को क्रिस्पी करके अलग रख लिया। अपन को जो डीप फ्राई करना है वो है लंबी काटी हुई प्याज, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं करता हूँ। ये एक्चुअली मैंने गार्निश करने के लिए रखी है, मैं लंबी काट कर रखा हूँ। और भी प्याज रखी है जो कि छोटा छोटा काट कर रखा है। तो गाइस जैसा कि अपन देख सकते हैं प्याज अच्छी ब्राउन हो गई है। सो आई थिंक अब मुझे निकाल लेना चाहिए। सो मैं इसको निकाल देता हूँ। अलग प्लेट में रख लेता हूँ जहाँ पर मैंने पूरा गार्निश का सामान रखा। सो नाउ गाइस मैंने 2 टेबलस्पून ऑफ ऑयल लिया है। अब उसको अपन थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। सो जैसे कि अपन देख सकते हैं तेल गर्म हो चुका है, तो थोड़े से उसमें जीरा डाल देंगे। फिर तुरंत अपन जो आलू कटे थे उनको डाल देंगे। ये आलू को मैंने छोटा छोटा काटा था।
इनको 3 से 4 मिनट तक पका लेंगे। तो जैसा कि अपन देख सकते हैं आलू ब्राउन होने लगे हैं, तो अब इसमें अपन कटी हुई प्याज डाल देंगे। और उसी के साथ हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, जिससे वो सभी साथ में पक जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। प्याज अच्छे से पक जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं 2 से 4 मिनट चलाने के बाद प्याज भी पक चुकी है। तो अब हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। सबसे पहले थोड़ी सी लाल मिर्च, ये आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी, धनिया पाउडर, उसको एक बार चला लें। जैसे ही मसाले डालने के बाद थोड़ा सा पक जाए, उसमें पोहे डाल दीजिए जो कि भिगो के रखे। और प्लीज़ याद रखिए गैस थोड़ा स्लो रखिएगा, पोहे डालते हैं। और अब इसको चला लें, अच्छे से मिक्स कर दें। अभी थोड़ा सा आप नमक भी ऐड कर सकते हैं स्वाद अनुसार। मैं cumin डालता हूँ और अब इसको अपने मिला लेते हैं अच्छे से। जैसे कि देखिए लग रहा है, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। जैसे इसको मिला लें, जैसे ही इसको मिला लें, इसको एक प्लेट से या लेड से रख दें 2 मिनट के लिए। जब तक पोहे पक रहे हैं, थोड़ी सी इसमें हरी धनिया छिड़क दें पकते समय, जिससे उसका फ्लेवर आ जाए। दो मिनट बाद लेड हटा के पोहे 2 मिनट बाद लेड हटा के पोहे को एक प्लेट में निकाल लें। गार्निश करके इसे सर्व करें और गर्मा गर्म पोहे को निकाल के प्लेट में इसे गार्निश करके सर्व करें।